मेरे राम मेरे राम मेरे राम मेरे राम झरोखे बैठ के ये सब काम मुजरा लेत जाकी जैसी चाकरी प्रभु ऐसा ही फल दे। राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट। एक दिन ऐसा आएगा जब प्राण जाएंगे छूट। तो आज मौका मिला है हम सभी को बाबा को मनाने के लिए, माँ को मनाने के लिए, प्रभु राम को मनाने के लिए। जो मेरे राम से प्यार करते हैं एक बार हाथ उठाकर जयकार लगाएंगे, बोले राघवेंद्र सरकार की। सुनिए, जब मैंने उस भगत से पूछा कि राम आपके घर में आकर जब जाएंगे तो आप क्या करोगे, तो उसने एक शब्द बोला, थोड़ी देर ठहर राम। मैं बोलूंगा कि प्रभु अभी अभी तो आए हो, अभी छोड़कर मत जाओ। थोड़ी देर ठहर राम, तो क्या नहीं है, अभी हमने जी भर के देखा नहीं है। मैं बोल दूंगा कि प्रभु अभी तो मैंने जी भर के देखा नहीं, अभी अभी आए हो और तुरंत जाने की बात कर रहे हो। मैं जाने नहीं दूंगा हरिश्चंद्र भाई। जरा सुनिए, आपके अंदर भक्ति जग जाएगी। भजन में एक एक सच्चाई, ऐसे ऐसे भजन सुनाऊंगा जिसको सुनकर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो एक बार दोनों हाथ ऐसे उठाइए, मेरे लिए नहीं अपने लिए, ऐसे सीधे हाथ, सीधे हाथ, और ताली लगाते हुए चलना है दरबार एक साथ मेरे। कि जरा देर ठहरो राम, थोड़ी देर ठहरो राम, तो क्या नहीं है, अभी हमने जी भर के देखा नहीं है, अभी हमने जी भर के, अभी हमने जी भर के देखा नहीं है, अभी हमने जी भर के। जरा देर ठहरो राम, थोड़ी देर ठहरो राम, थोड़ी देर ठहरो राम, थोड़ी देर ठहरो राम, तो क्या नहीं है। थोड़ा थोड़ा सब कुछ धीमा कर दो, बहुत लाउड बज रहा है। एक बार जितने भगत बैठे हैं जरा मिलकर गाएंगे कि अभी हमने जी भर, अभी हमने जी भर। दोनों हाथ ऐसे उठाइए एक बार और लगा के ताली एक साथ लीजिए। 1 2 3 5। रोज की कहानी सुनिए मेरी जुबानी, दरिया के किनारे संतों का जम घटा था, जहां तुलसी थे पधारे। तुलसी ने कहा आज यहाँ राम आएंगे, चंदन को घिस घिस कर उनके माथे लगाएंगे। चंदन को घिसते घिसते बेहोशी सी छा गई, राम कहते कहते उनको नींद आ गई। चित्रकूट के घाट में ये भाई संतन की भीड़, और तुलसीदास चंदन घिसे तो तिलकते हैं रघुवीर। तुलसी ने कहा आज यहाँ राम आएंगे, चंदन को घिस घिस कर हम उनके माथे लगाएंगे। चंदन को घिसते घिसते बेहोशी सी छा गई, राम कहते कहते उनको नींद। इतने समय में राम वहां आकर चले गए, राम आए और आकर चले गए। इतने समय में राम वहां आकर चले गए, चंदन वो अपने हाथ लगा
कहने लगे यहाँ कौन था आया। लोगों ने कहा तुलसी तुझको हो गया है क्या। एक नौजवान आया था कर चला गया और चंदन वो अपने हाथ लगा कर चला गया। इतना जो सुना तुलसी ने उनको हो गया मलाल, आंखों से आंसू टपके और आ गया ख्याल। वल्लन खड़ाते हुए कष्ट सहते हुए मुंह से ये शब्द कहते हुए थोड़ी देर ठहरना, थोड़ी देर ठहरना तो क्या नहीं है अभी हमने जी भर के देखा नहीं। ओ अभी हमने जी भर के देखा नहीं। एक साथ तालियों के 1 2 3 4 5। कहानी सुनिए मेरी जुबानी। दशरथ के दोनों प्यारे शिबरी के घर पधारे, मारे खुशी के शिबरी भूली नहीं समाई, क्योंकि हमारे घर में आए हैं दोनों भाई। क्योंकि हमारे घर में क्या लाऊं क्या खिलाऊं ये सोचती थी मन में। फल तोड़ने के खातिर जा पहुंची एक वन में, फल तोड़ती जाती थी पहचान चख के करती। खट्टा जो था वो फेंका और मीठा जो था वो धर ली। खट्टा जो था वो फेंका, टूटी सी झोपड़ी में बैठे हैं दोनों भाई, चरणों में ला के रखा तब आने लगी धुलाई। रोकर कहा ए भगवन अरे जागे हैं भाग हमारे, स्वीकार कर लो आशिक़े लाई हूँ भर तुम्हारे। स्वीकार कर लो आशिक़े लाई हूँ भर तुम्हारे। ओ स्वीकार कर लो आशिक़े लाई हूँ भर तुम्हारे। बलराम ने उठाया लक्ष्मण ने मुड़ के देखा, आएंगे कैसे भैया फल लाई है ये झूठा। तब राम ने समझाया लक्ष्मण ओ मेरे भैया इस वक्त ध्यान देना, अरे बेकार है तुम्हारा। जब तोड़ती थी उस दम ये कहती थी प्यारे लक्ष्मण, और जब चीखती थी उस दम ये लेती थी नाम हमारा। फल उठा के राम खाने लगे, दिया शिवरी को वरदान बजाने लगे। तो शिवरी ने चरणों से लिपट कर कह दिया थोड़ी देर ठहरना, थोड़ी देर ठहरना तो क्या नहीं है अभी हमने जी भर के देखा नहीं। अभी हमने जी भर के देखा नहीं। बोलिए सियापति रामचंद्र की। भजन किसको किसको अच्छा लगता है? मैंने भजन के बीच में हाथ नहीं उठवाया किसी से। दोनों हाथ ऊपर और लगा के ताली साथ एक बोलिए सियापति रामचंद्र की। देखा नहीं, अभी हमने जी भर के, एक बार जरा गा के बताओ। अभी हमने जी भर के, मैं गा रहा था भजन के अभी हमने जी भर के, लेकिन भजन के शब्द भाई साहब चेंज कर रहा हूं, भजन वही चल रहा है। कभी हमने जी भर के देखा नहीं है, कभी हमने जी भर के देखा नहीं है।
जोरदार ताली बजा दो। मुझसे 3 हाथ आगे रहता है। दोनों हाथ एक बार ऊपर उठाइए और ताली बजाते हुए एक बार मैं चाहता हूं कि प्रभु राम का भजन आपके मुखार बिंद से निकले। श्री राम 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 श्री राम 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 श्री राम राम कभी हमने जी भर के देखा नहीं है, कभी हमने जी भर के देखा नहीं है। सुनिए जरा ये बात किसने कही कि रावण लिए जाता था सीता को जिस समय, रोती थी बिलखती थी करती थी वो विनय, ये दुष्ट न मानेगा ले जाएगा जरूर, इसमें हमारे राम और लक्ष्मण का क्या कसूर। लक्ष्मण ने मुझको रेखा के बाहर मना किया, इसमें कसूर मेरा है, भुगतूंगी मैं सजा। तो धीरे से दोनों कान के वो कुंडल गिरा दिए और कुंडल जहां गिरे वहां हनुमान थे खड़े। इतने समय में राम और लक्ष्मण भी आ गए। सीता को मेरी देखा है ये पूछने लगे। तो धीरे से दोनों कान के वो कुंडल को रख दिया, बाबा बजरंगबली ने धीरे से दोनों कान के वो कुंडल को रख दिया, रोकर कहा प्रभु एक रोज ये ऊपर से था गिरा। कुंडल उठा के राम ने लक्ष्मण को दे दिया और देकर कहा पहचान मेरी सीता का। लक्ष्मण बोले भैया अरे किसका गिरा है कुंडल मैं जानता नहीं, और सीता तो मेरी मात समय है, शिवा चरणों के मैं कुछ जानता नहीं, क्योंकि भगवान कभी हमने जी भर के